तो हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का एक नए वीडियो में। तो आज मैं आप लोगों को हमारा पेट दिखाने वाला हूँ। मतलब पेट नहीं, मतलब जिसको हम लोग मतलब ऐसा क्या बोलते हैं इसको, मतलब ये तो पिग है पर मतलब एक सुअर। और आप लोगों को लगता होगा, मतलब आप लोगों कईयों को लगता होगा कि ये बहुत ख़राब जानवर है, पर हमारे जैसे गांव वालों के लिए ये बहुत अच्छा, मतलब थोड़ा अच्छा पैसे के लिए अच्छा एक चीज़ है। क्योंकि इस पर मतलब इसे पालने पर ठीक ठाक पैसे आ जाते हैं, इसलिए ये बहुत अच्छा है। कि कितना अच्छा से सोया है देखिए। तो इसलिए हमारे पूरे गांव में लगभग हर एक 90% हर एक के घर में एक पिग होता ही है। क्योंकि ये मतलब पैसे अच्छा रिटर्न देता है। और एक ये बकरी, ये भी अच्छा खासा पैसा निकाल देता है। तो गांव वाले ये इस दो को, मतलब इस दोनों जानवर को पालने में मतलब क्या ज़्यादा पालते हैं। और क्योंकि पैसा अच्छा आता है, पर थोड़ा रिस्क भी है। क्योंकि गांव में क्या होता है कि सुअर, मतलब बाघ, टाइगर, ये सब होता है ना। टाइगर तो नहीं, बाघ होता है लेपर्ड जैसा, तो वो आसानी से खा जाता है। और आप लोगों को पता होगा, मेरा गांव का चारों ओर जंगल है और बागान सब है, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम होता है। पर फिर भी लोग करते हैं। और एक चीज़ बहुत ज़्यादा पालते हैं हमारे गांव वाले, वो है मुर्गी। क्योंकि मुर्गी कभी अच्छा भी होता है, कभी ख़राब भी होता है, पर मुर्गी हम हमेशा हर एक के घर में होता ही होता है। क्योंकि वो रिटर्न तो इतना अच्छा नहीं देता है पैसा, पर मतलब इतना लॉस भी नहीं होता है। तो यही है। और ये तीन चीज़, एक बकरी, फिर ये सुअर, और इसको हम लोग इतना ख़राब नहीं मानते हैं। क्योंकि ये पैसा देता है, तो अच्छा पैसा देता है, तो इसको क्यों ख़राब जानवर बोलेंगे। क्योंकि ये बहुत अच्छा पैसा, इन रिटर्न पैसा बहुत अच्छा देता है। और वो सब भी, अभी बकरी सब नहीं है, ये सिर्फ बच्चा लोग है। माँ तीन माँ आप लोगों को शायद दिखाया होगा पहले। 3 माँ है और 2 छोटा छोटा है, मतलब इन लोगों से बड़ा। तो वो लोग अभी गया है चरने के लिए। तो और वैसे ये तो मेरा ताऊ जी का घर है, और ये भी ताऊ जी लोगों का है। पर हमारे घर में भी है, बकरी नहीं है हमारे घर में। ये था हमारे घर में, ये पिग था। और क्या बोलते हैं, अभी नहीं है, पहले करता था। कि अभी थोड़ा प्रॉब्लम होता है ना, मतलब इसलिए अभी हम लोग नहीं, पिग नहीं रखता है। और हाँ, मुर्गी है, लेकिन मुर्गी है थोड़ा बहुत। और क्या बोलेगा, और यही दिखाने का मन था तो दिखा दिया। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू गाइस। और गाइस एक बात बताना भूल गया, हमारे गांव में मतलब हमारे घर पे गाय भैंस भी है। आप लोग देखा होगा शायद। पर गाय भैंस में मतलब इतना अच्छा पैसा नहीं आता है, उसमें बहुत टाइम लगता है, और टाइम ज़्यादा खाता है, और पैसा भी इतना अच्छा नहीं आता। इसलिए उसको मैंने उसको मैं इतना प्रायोरिटी नहीं देता हूँ। पर हाँ है, 10-15 है ताऊ जी और हमारा मिलाकर। तो हाँ, हमारे घर में गाय भैंस भी है, एक सुअर भी है, बकरी भी है, मुर्गा भी है। और गांव में ये सब नॉर्मल है। ऐसा नहीं कि ये जानवर अच्छा नहीं है, वो जानवर अच्छा नहीं है, हम लोग ऐसा नहीं करते हैं। तो गाइस, फिर से थैंक यू, बाय बाय।